नमस्कार दोस्तों, मैं विष्णु राय। आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है मेरे चैनल विष्णु ज्ञान में। मेरा पिछला वीडियो 0 से 2 साल के बच्चों के लिए था। उसका लिंक मैं आई बटन और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा। अगर वो वीडियो आप अभी तक नहीं देखे हैं तो आप आई बटन पे क्लिक करके वो वीडियो देख सकते हैं। आज का वीडियो जो बच्चे 2 साल से लेके 12 साल तक हैं वो बच्चों को कोल्ड और कफ सिरप के बारे में है, तो वीडियो लास्ट तक देखें। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है और आप चैनल पे नए हैं तो नीचे दिए गए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन पे क्लिक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। जिन बच्चों की एज 2 से 12 साल है उन्हें कौन सा कफ सिरप देना है उसके बारे में बताता हूँ। बदलते मौसम के साथ अक्सर बच्चों में सर्दी, खांसी, जुकाम हो जाता है, तो उन्हें कौन सा सिरप देना चाहिए उसके बारे में बताता हूँ। फर्स्ट सिरप है फ्लू कोल्ड सिरप। इसका एमआरपी लगभग 50 रुपया होता है। सेकेंड सिरप है सिनारेस्ट सिरप। थर्ड सिरप है नो ब्लॉक सिरप एंड फोर्थ सिरप है ग्रीनलिंटस पेडियाट्रिक सिरप। फिफ्थ सिरप है मैकबेरी पी सिरप। ये सब मेडिसिन बच्चों के कॉमन कोल्ड और एलर्जी की वजह से नाक बहना, छींक आना, आँख से पानी आना, बॉडी पेन और फीवर में डॉक्टर प्रिस्क्राइब करते हैं। इसके कॉमन साइड इफ़ेक्ट के बारे में बताता हूँ। सिर दर्द हो सकता है, बच्चे को वोमिटिंग हो सकता है, डायरिया हो सकता है, रैसेस आ सकते हैं बॉडी पे। ये कॉमन साइड इफेक्ट हो सकता है। इसका डोज डॉक्टर के सलाह से ही बच्चे को देना चाहिए। घरेलू उपाय में आप हनी के साथ जिंजर जूस मिक्स करके बच्चे को दे सकते हैं, जिससे कि उसे सर्दी खांसी में थोड़ा आराम मिल सकता है। बच्चे को हल्का गर्म तेल से सीने पे मालिश करना चाहिए, इससे भी बच्चे को काफ़ी आराम मिलता है। योगा, एक्सरसाइज या कोई भी फिजिकल एक्सरसाइज करने की आदत डालिए। विटामिन सी वाले फ्रूट या कोई भी विटामिन सी प्रोडक्ट डेली डाइट में शामिल कीजिए। तो चलिए आज के लिए बस इतना ही। अगर वीडियो में दिए गए इन्फॉर्मेशन आपको पसंद है तो चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और वीडियो को शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद।